मशीन ही करनी जी जी सिलेंडर बाहर कटो बन गल सिलेंडर ठीक हो गया थोड़ा पेश एक मिनट रॉड बाहर कटो चलो चिकस मशीन बाहर ठीक हो गया थले पे बैठो लाओ दबो नवा सिलेंडर लाओ चेक करो नवा सिलेंडर लाओ मशीन चेक करो ठंड शेर के ठीक है वो चेक ही करने की थी शुगर होने हो गई पता कितने दिन लगा हैं हाँ ठीक है जान दे फिर होगा चलो रहने दो मशीन सिलेंडर बाहर कर दो सिलेंडर बाहर कर दो बैक कर दो बाद मशीन खोलो बैठ के रख दो सर मुझे दिख रही ये एक दो लग जाते तो चेक ही नहीं किया कोई और नहीं हो जाता तो डॉक्टर ने लगवाने नहीं लगा चेकअप कर लो मशीन खोल लें ये सारे चलो अल्लाह खैर कर अल्लाह बेहतर कर ये बड़ी तरह पे कटनी करना पड़ता है मशीन और पढ़ाई भी जाए ये इसी तरह बॉयल करो बॉयल इस तरह फोटो अल्लाह माफ देगा अल्लाह माफ सलाम
सही कर दिया फोन ना खराब करे इंशाल्लाह सर सही करके जा दो केला चार है पानी पीना है भाई नहीं सर हाँ? कोई नहीं किसी चीज़ की ज़रूरत पानी है ले आओ ना पानी शादी देवे तो ठंडा ना हो सादा हाँ शादी दे दो बट ठंडा सादा ले लेकिन आओ ठंडा ले आओ ठंडा भी ना हो ये लाख खराब कर रहा है बड़े नहीं है जो शुगर को लाग नहीं होती है वीडियो कौन सा बन गया जी चल चल के ना मशीन चल चल के मशीन का एक पुर्जा आंदा वो टेढ़ा हो गया चल चल के ना टेढ़ा हो गया अंदरों ला के ठीक है ले लो पानी इसमें पानी स्टॉक पर के पास लो सर राड ला लिया अभी राड लगाओ राड लगाएंगे एक मिनट में वैसे ओपन नीचे कर लीजिए तो मैं कुछ कर देना लगाओ Ada pisah lo apa aja warna kurang juga ada lo ha cukup ya ini sudah esrah juara ठीक है ठीक है nggak usah teh चलो वीडियो साफ है चलो जी ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ क्योंकि ਤੁਹਾਡਾ ਜਿੱਥੇ ਸੇਲ बाहर निकले ਜੀ ਸਾਡੀ ਮਸ਼ੀਨ ਦੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਵਰਕਿੰਗ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਲੈਣ ਦਾ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਲਾਗ ਦਾ ਸੁਰਾਖ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਅੱਗੇ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਫਿਟਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਉਧਰੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇਹਦੇ ਥੋੜਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਵਰਕਿੰਗ ਆ ਵੇਖੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਪੇਚ ਲੱਗਾ ਨਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਿਲੰਡਰ ਹੈ ਇਹਦੀ सीधे से हम जाना है सब जगह ते स्पेच बड़ीना है तो इन पकड़ होनी है तो तब आ चीज़ निकलनी है आ चीज़ हम अपनी सही जगह तो बनी तब ये चीज़ ने इस वर्क देना है अगर गलत हो ना थोड़ी इस साइड ना तो इस वर्क नहीं करना है ये तो बार चाबी ना चेक कर रहे पहला कर घुमा देना ठीक है चाबी वाले वर्क कर रहे अंदर वर्क कर रहे हैं स्पेस लो दूसरा थोड़ा एक मिनट है ये 10 मिनट चेंज के लिए लो आना लेगा शायद चेंज हो गया हां 10 के सब थोड़े बनाने लाख पास में बड़े थे एक ही दुकान है भाई है वो छाना ईरान है है इधर वो थोड़ा बाहर चला गया नहीं तो नहीं पाकिस्तानी फिर छोटा भाई ना भेजे भाई
तो उसके बाद वो सारे जाने काम निकल जरा ना कल नहीं इतना नहीं इंशाल्लाह देख तेरा चल तेरा पेश कर सर मैं पेश करूंगा नहीं हुआ है दूसरा दूसरा पेज जोड़ देना है ठीक है सब एक मिनट जस्ट मतलब टाइप करना से लीडर से दस नहीं अंदर चल देख लीडर तो ठीक है तो अच्छो को लगाएं लॉक चेक कर लॉक हो रहे वो लाख हो गया अपन ये चल नहीं पीछे रहो एक मिनट तेरा पेज भी है केड़ी चीज इन तेरा पेज वीडियो सुना है यार टैग थोड़े कर एक मो चार मो दो वे ले वो चार मो दरवाजा बंद कर तो ठीक लगेगा बस और फिर मेरा थड़ा थड़ा है थड़ा मुझे थड़ा चार टॉयलेट नहीं वो तो खोल ही नहीं जी हो गया ठीक है आपको बड़ा